चांगलं स्थळ शोधण्यासाठी वेळ नाही आता ही चिंता संपली आहे औसा येथे मिलन मॅरेज ब्युरोची स्थापना औसा नगर परिषद सभागृह कॉम्प्लेक्स येथे मिलन मुस्लिम मॅरेज ब्युरोची स्थापना करण्यात आली या कार्यक्रमाचे अध्यक्ष कारी रफिक सिराजी हे होते तर प्रमुख पाहुणे म्हणून मौलाना कलीमुल्लाह शाह कादरी मौलाना इरफान सौदागर मौलाना हारून इशाद अली मौलाना फहीम साहब कारी नियाज अख्तर यादी उपस्थित होते प्रस्तावित मॅरेज ब्युरोचे हाफीज शहीद यांनी केलं या मिलन मॅरेज ब्युरोची स्थापना करण्याचा काय उद्देश आहे हे त्यांनी सांगितलं या कार्यक्रमाप्रसंगी कारी रफिक सियर सिराजी यांनी आपले विचार व्यक्त करताना सांगितलं की मुला मुलींचं लग्न वेळेवर होत नाही कारण आज कुणाकडेही चांगलं स्थळ शोधण्यासाठी ना वेळ नाही आता ही चिंता संपली आहे लोकांनी स्थळ शोधण्यासाठी अवसा येते मिलन मॅरेज ब्युरोची संपर्क साधावा आणि मॅरेज चीफ हाफिज शाहिद व त्यांचे सहकारी मौलाना फिरोजला सर्वांनी सहकार्य करा असं आवाहनही कारिसाहेब यांनी यावेळी केलं हा कार्यक्रम यशस्वीपणे पार करण्यासाठी हाफीज आरिफ मौलाना फेरोज इशा अत, अत अती यांनी परिश्रम घेतले यावेळी या कार्यक्रमात सय्यद मुझफ्फर अली नामदार फाद अरब वहीद कुरेशी हमीद सय्यद ॲडव्होकेट समीउद्दीन पटेल आदम खान पठाण जमीर सर ऐडवोकेट महबूब शेख शेख बाबा सत्तार खड़का लायक शेख जमीर शेख यादि उपस्थित होते यहाँ के मुक्ति पर में जो जोड़े बनाए जाते हैं उसके तालुक से अल्हम्दुलिल्लाह आज पंद्रह अगस्त के मौके पर में एक इफ्तः हुआ ओपनिंग हुई जिसके अंदर में बड़े बड़े अकाबिर और सियासी अहबाब भी आए हुए थे और इस ऑफिस की इतदा के अंदर में जैसा कि मौलाना फेरोज़ साहब और हाफिज़ शाही साहब और इसी तरह से हाफिज़ हारिफ़ साहब ये तीन अहबाब इस ऑफ़िस के ज़िम्मेदार हैं मिलन मुस्लिम मैरिज के अतबार से लिहाजा मैं आप तमाम अहबाब से गुजारिश करता हूँ उम्मीद करता हूँ के इस ऑफिस के जरिए से मत के अंदर में एक अच्छा मैसेज पहुंचेगा और इस इस ऑफिस के अंदर में जितनी भी चीजें जैसा कि शादी ब्याह के, के तालु से या और शरीय चीजों के ताल्लुक से जो भी चीज़ की जरूरत पड़ेगी तो इंशाल्लाह ये अहबाब यहाँ पर बैठकर अपनी जिम्मेदारों को बखूबी निभाएंगे तो औसा शहर के औसा तालुका के सभी अहबाब से मुस्लिम अहबाब से गुजारिश है कि वो इन अहबाब से रबता कायम करें और अपने मसायल को इनसे मिलकर अपने हल करने की कोशिश करें अलहदुल्ला देखिए आज न्यासा शहर के अंदर पंद्रह अगस्त योम जमहूरी मुनासिबत से मुस्लिम मिलन मैरिज ब्यूरो के नाम से एक ऑफिस का इंतज किया गया है और इस ऑफिस को खोलने की वजह यह बनी कि आज के इस दौर के अंदर लोगों के पास वक्त न होने की बुनियाद पर अपने बच्चे और बच्चियों के लिए मुनासि रिश्ते नहीं मिल रहे जिसकी बुनियाद पर लोग बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं तो हमने लोगों की सहूलत के लिए और लोगों की आसानी के लिए औसा शहर तालुका के अंदर मिलन मुस्लिम मैरिज ब्यूरो के नाम से एक ऑफिस का इनका किया गया है इसकी तरतीब यह है कि आप अपने बच्चे बच्ची का एक बायोडाटा लेकर बेहतरीन अंदाज में हमारे पास आए और आपके मुनासिबत से जो बेहतरीन रिश्ता होगा हम उन रिश्तेदारों तक आपसे आपकी रहबरी करेंगे या तो उन लोगों से आपका रिश्ता जुड़ाएंगे और आपके मुनासिब जो लोग होंगे वही आपके लिए बेहतर जो होंगे उन्हीं को हम आपसे मुलाकात कराएंगे और मिलाएंगे इसी इसी मकसद के तहत इस ऑफिस को खोला गया है तो हम आप तमाम हजरात से अपील करते हैं कि आप अपने अतबार से भरपूर इसका ताउन करें अल्लाह की फजल करम से आज ये मुबारक काम शुरू किया है इसलिए मैरिज ब्यूरो जो कि वक्त की अहम ज़रूरत भी थी जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि आज हर किसी की लाइफ नहायत बिजी चल रही है मसरूफ़ चल रही है और इसी बिजी लाइफ के चलते हम सभी के लिए अपने बच्चे बच्चियों के लिए मुनासिब अच्छा रिश्ता देख पाना सभी के लिए मुश्किल हो गया हाँ इसी बातों को देखते हुए हमने मुस्लिम मैरिज ब्यूरो का यानी मुस्लिम लड़के लड़कियों रिश्तों का ये काम हमने आज शुरू किया और इसी तरीके से हमारे काम करने की तरतीब ये होगी कि जिस किसी मुस्लिम लड़के और लड़की के लिए बॉय डाटा लेकर आएंगे रिश्ता मतलब होगा सबसे पहले हम डॉक्यूमेंट उन्हें मांगेंगे जैसा कि पासपोर्ट फोटो है फुल साइज की फोटो है और आधार कार्ड है इस तरीके से हम सबसे पहले डॉक्यूमेंट मांगेंगे उसके बाद में जो है तो रजिस्ट्रेशन करा के लेंगे रजिस्ट्रेशन कराने के बाद में नवे दिन तक ये वो रजिस्ट्रेशन वैलिड रहेगा इक्यानवे दिन रजिस्ट्रेशन अनवैलड हो जाएगा इसकी फीस भी रखी गई है अब जो भी हमारे ऑफिस के जो हमारे काम करने वाले साथ के लोग हैं उनके राय मशवरे से मुख्तर फीस भी होगी रजिस्ट्रेशन फ़ीस तो आप सभी लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप शहर के लोग भी हमारे इस काम में इस मुबारक काम में साथ दें और एक बात का वादा है आप तमामी शहर वासियों से कि आपके बच्चे और बच्ची बच्चों का जो डाटा है खासकर फोटोज़ वगैरह इन इसको पूरी सिक्योरिटी में रखा जाएगा हिफाजत में रखा जाएगा जब तक हम न चाहें आपके बच्चे और बच्चियों का डाटा खासकर तस्वीर जो है तो कोई देख नहीं पाएगा हम जिसको चाहेंगे और जिसके ऊपर हमको इतमाद होगा वही डाटा और वही तस्वीर देख सकते हैं इस बात का वादा है आप हमारे मुस्लिम मैरिज प्योह पर मुकम्मल विश्वास और भरोसा कर सकते हैं